नमस्कार दोस्तों, आज हम मूर्ख मेंढक की कहानी सुनने जा रहे हैं। एक समय की बात है, हरे भरे जंगल में एक छोटा सा मेंढक रहता था। वह एक छोटी सी झील में अपना जीवन खुशी से बिताता था। हालांकि उसका जीवन सरल था, लेकिन वह हमेशा बड़ा और शक्तिशाली के सपने देखा करता था। एक दिन सुबह सुबह मेंढक झील से बाहर निकलकर पास के मैदान में चला गया। वहां उसने एक विशाल बैल को घास चरते हुए देखा। बैल बहुत बड़ा था। उसकी मजबूत मांसपेशियां सूरज की रोशनी में चमक रही थीं और उसके शानदार सींग उसकी शान बढ़ा रहे थे। मेंढक ने उसे देखकर हैरानी से अपनी आंखें बड़ी कर लीं। कितना बड़ा जीव है। मेंढक ने खुद से कहा। इतना बड़ा और ताकतवर होना कितना अद्भुत होगा। अगर मैं भी बैल की तरह बड़ा हो जाऊं, तो जंगल के सभी जानवर मेरी प्रशंसा करेंगे। मेंढक पूरे रास्ते बैल के बारे में सोचता रहा। जब वह वापस झील पर पहुंचा, तो उसके मन में एक योजना बनी। उसने अपने दोस्तों को बुलाया और छाती फुलाकर घोषणा की, आज मैं जंगल का सबसे बड़ा जीव बनूंगा। उसके दोस्तों ने हैरानी से पूछा, तुम ऐसा कैसे करोगे? देखो और सीखो। मेंढक ने गर्व से कहा। वह गहरी सांस लेने लगा और अपने शरीर को फुलाने लगा। उसकी काया बड़ी और गोल होती गई। अब क्या मैं बैल जितना बड़ा लग रहा हूँ? उसने उत्सुकता से पूछा। नहीं, अभी तो तुम्हारा आकार बैल के पास भी नहीं पहुंच पाया। मेंढक ने हिम्मत नहीं हारी। उसने फिर से गहरी सांस ली और खुद को और ज्यादा फुला लिया। उसकी त्वचा कसकर खींचने लगी। अब देखो, बैल जितना बड़ा हो गया। नहीं, तुम अब भी उससे बहुत छोटे हो। दोस्तों ने चिंतित होकर कहा। मेंढक का घमंड और लालसा बढ़ती ही जा रही थी। मैं तुम्हें दिखा दूंगा, उसने कहा और एक और गहरी सांस ली। वह और बड़ा होने लगा। अब उसका शरीर एक बड़ा हरा गुब्बारा जैसा दिखने लगा। उसके दोस्तों ने उसे रोका। कृपया अब और मत करो, तुम्हें चोट लग जाएगी। लेकिन मेंढक ने उनकी बात नहीं मानी। उसने सोचा, बस थोड़ा और मैं बैल जितना बड़ा हो जाऊंगा। अचानक एक जोरदार धड़ाम की आवाज हुई और मेंढक का शरीर फट गया। चारों ओर सन्नाटा छा गया। उसके दोस्त दुख और हैरानी से देखते रह गए। अपने घमंड और मूर्खता के कारण मेंढक ने अपनी जान गंवा दी। इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि अहंकार और ईर्ष्या इंसान का विनाश कर सकती है। अपनी विशेषताओं को पहचानो और खुद से संतुष्ट रहो। दूसरों की नकल करने की कोशिश मत करो।